नमस्कार, मैं दिगंबर कश्यप, न्यूरोथेरेपिस्ट। दोस्तों, अगर आपको कान संबंधित समस्या हो गई है, आपके कान में दर्द रहता है, आपका कान बहता है, आपके कान में पस पड़ गई है, आपके कान के पर्दे में कोई समस्या हो गई है, या आपको टिनिटस हो गया है जिसमें आपको तरह तरह की आवाजें आती हैं, जैसे झिंगुर की आवाज, बिजली के तारों की आवाज, पत्तों की सरसराहट की आवाज, सीटी बजने की आवाज, यानी कि जो शोर वहां पर नहीं है उसकी आवाज हमें आती है, जिसके कारण से हम रात को सोना चाहते हैं लेकिन कान में आवाज के कारण से ठीक प्रकार से सो भी नहीं पाते और उसकी वजह से हमारी नींद भी पूरी नहीं होती है, जिसके कारण से हमारा अगला दिन खराब रहता है। जिसके कारण से आपने बड़े बड़े डॉक्टर्स को दिखाया, बड़े बड़े हॉस्पिटल में दिखाया, लेकिन आपको टिनिटस है ये कहकर आपको छोड़ दिया गया, आपको दवाई दी गई लेकिन कोई विशेष उससे लाभ नहीं मिला। तो आज मैं आपको ऐसा जबरदस्त ट्रीटमेंट सिखाऊंगा जो आपकी टिनिटस की सालों की समस्या को भी, चाहे आपकी एज कोई भी हो, वो 100% ठीक हो सकती है। दोस्तों, देखा जाता है कि टिनिटस की समस्या उन लोगों में ज्यादा होती है जो शोर में ज्यादा रहते हैं, जिनकी जॉब ऐसी है कि जिनको बाहर ट्रैफिक में ज्यादा रहना पड़ता है, या ऐसी जॉब है जैसे पुलिस वालों की जॉब है कि जिनको ट्रैफिक संबंधित जो जगह है वहां पर ज्यादा रहना होता है, या ज्यादा शोर शराबे में रहना होता है, या टीचर्स है जहां बच्चों का बहुत ज्यादा शोर रहता है, वहां ऐसी दिक्कत होने के चांस बहुत ज्यादा हो जाते हैं। तो अगर आपको किसी भी कारण से टिनिटस हो गया है, चाहे आपकी एज कोई भी क्यों ना हो, तो आज मैं आपको न्यूरोथेरेपी का एक छोटा सा ट्रीटमेंट सिखाता हूं जिससे आपकी कान की पुरानी से पुरानी समस्या भी बिल्कुल ठीक हो सकती है, 100% ठीक हो सकती है। तो आइए जानते हैं कैसे करें हम ये ट्रीटमेंट। पेशेंट को इस प्रकार से कुर्सी पर या स्टूल पर बिठाना है और यहाँ कान के नीचे एक नर्व आ रही होती है, यहाँ हमें थोड़ा सा टैल्कम पाउडर लगाना है, लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों साइड, और अपने अंगूठे की हेल्प से हमें इधर रब करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 टाइम्स, पहले लेफ्ट साइड उसके बाद राइट। तरीका वही रहेगा, देखेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। पहले हमने 16 टाइम्स लेफ्ट साइड करना है, उसके बाद राइट साइड करना है, फिर हमें 1 मिनट गैप देना है, फिर लेफ्ट साइड, फिर राइट साइड, फिर 1 मिनट गैप, फिर लेफ्ट साइड, फिर राइट साइड, यानी कि 1-1 मिनट गैप पर हमें ये ट्रीटमेंट 3 बार करना है। उसके बाद देखेंगे आपको जो कानों से कम आवाज आती है, आपके कान में आवाज आती है, तरह तरह की आवाजें आती हैं जिसको हम टिनिटस के नाम से भी जानते हैं, कान में दर्द है, कान बहता है, कान में पस पड़ गया, यानी कि कान संबंधित कोई भी समस्या है, तो ये ट्रीटमेंट बहुत इफेक्टिव है। पेशेंट के हाथ पे हम सिर पर हाथ रख सकते हैं जिससे कि सिर हिले ना, और उसके बाद अपने अंगूठे की मदद से हमें 6 से 8 बार इधर घिसना है, ऐसे ही पीछे की साइड रब करना है, घिसना है, फिर हमें अपनी उंगलियों को इस प्रकार से रखना है और यहाँ भी हमें इसी प्रकार से घिसना होता है, ऐसे इधर, यानी कि कान के चारों तरफ हमें रब करना है इस प्रकार से। उसके बाद कान में अपने अंगूठे को इस प्रकार से डालना है और ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस प्रकार से कान को हिलाना है, फिर आगे पीछे चारों दिशाओं में। उसके बाद कान की जो ये स्किन है इस प्रकार से हमें इसको पीछे की ओर रब करना होता है, आराम से धीरे धीरे करना है। इसके बाद कान को इस प्रकार से रखना है, हल्का हल्का सा यहाँ में इस प्रकार से ये मारना है। इसके बाद दोनों हाथों को कानों के ऊपर रखना है और इस प्रकार से तेजी से छोड़ना है। बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट है, बहुत अच्छे इसके परिणाम है। कुछ ही दिन के ट्रीटमेंट के बाद आपकी कानों की समस्या 100% ठीक हो सकती है। आप ट्राई जरूर करें। दोस्तों, अभी आपने देखा कान की समस्या के लिए एक छोटा सा ट्रीटमेंट। ये ट्रीटमेंट छोटा जरूर है दोस्तों, लेकिन इसके रिजल्ट्स बहुत बड़े बड़े हैं। बहुत सारे पेशेंट हमारे पास आए जिनको हमने ये ट्रीटमेंट किया, उनको कानों में बहुत आराम आया है। वो बताते थे कि मुझे 4 साल से दिक्कत थी, मुझे 8 साल से दिक्कत थी, मैंने बहुत इलाज कराया लेकिन लाभ नहीं मिल रहा था, और हमने जब उनको न्यूरोथेरेपी का ट्रीटमेंट कुछ ही दिन दिया तो उनकी समस्या जड़ से ठीक हो गई और वो पहले की तरह स्वस्थ हो पाए। ठीक प्रकार से उनको सुनाई देने लगा, उनको जो नींद डिस्टर्ब थी वो ठीक प्रकार से आने लगी, जिसके कारण से वो अपनी जॉब पर नहीं जा पा रहे थे, उनको ऐसा अनकंफर्ट रहता था, वो उनको सब ठीक हो गया।
तो दोस्तों अगर आपको भी ये समस्या है तो ये ट्रीटमेंट आप जरूर ट्राई करें और अपनी समस्या को हमेशा के लिए ठीक करें। दोस्तों उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है। दोस्तों आप अगर हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और बेल आइकन बटन जरूर दबाएं, जिससे कि जो भी वीडियो हेल्थ पर हम आपके लिए बनाएं उसका नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिलता रहे।